Hello guys, welcome back to my channel Walk This Way by Tulika. So if you haven't subscribed my channel yet, I request you people to subscribe my channel and click the bell icon for more notifications in the future. आज हम लोग बात करने वाले हैं for a little detour we took in the city the other day. We went to this little shack जहाँ पे ये भैया जो है ये बहुत ही delicious and tasty fritters फ्राई कर रहे थे. बहुत सारी fritters थी, egg fritters, potato fritters, chicken fritters and vegetable mixed veg fritters and उसी में जलेबियाँ भी फ्राई हो रही थी, उसी में पोटैटो फ्रिटर्स भी फ्राई हो रहे थे, उसी में चिकन फ्रिटर्स भी फ्राई हो रहे थे एंड बहुत ज़्यादा क्लीन नहीं था बट बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था. और इंडिया में रहने वालों को पता है कि हमारी चीज़ें उतनी क्लीन एंड हाइजीन मेंटेन नहीं करते हैं लोग बाहर ऐसे शैक्स में स्पेशली, बट टेस्टी बहुत होता है. टेस्ट से कॉम्प्रोमाइज़ कोई नहीं करता यहाँ पे. हमें फ्लेवरफुल खाना चाहिए होता है और फ्लेवर पूरा मिलता है यहाँ पे. तो आप देख सकते हैं यहाँ पे वेजिटेबल चॉप फ्राई हो रहा है जो कलकत्ता का बहुत ही ज़्यादा अपना है. लोग चॉप बहुत खाते हैं यहाँ पे, तरह तरह का चॉप. पोटैटो फ्रिटर्स को यहाँ पे लोग आलू चॉप बुलाते हैं. सो ये वेजिटेबल चॉप है एंड हमें अपने घर के लिए भी लेनी थी और हमें वहाँ पे भी ट्राई करना था, तो हमने 10 पैक कराया. और यहाँ पे बहुत ही सस्ती हैं चीज़ें बिकॉज़ 10 वेजिटेबल चॉप्स का प्राइस बस 50 रुपीज़ आया. तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था. अब आप देखेंगे कि हमने 2 फ्रिटर्स मंगवाए खाने के लिए, टेस्ट करना था हमको कि कैसा है. एंड मैंने वहाँ पे देन एंड देयर रिव्यू भी दे दिया कि कितनी टेस्टी है ये फ्रिटर्स. पहली बार कैमरा के सामने आ रही थी तो थोड़ी शाई थी मैं, बट इवेंचुअली वो इम्प्रूव हो जाएगा मुझे पता है. तुरंत निकाल के दिया था तो बहुत ही ज़्यादा गर्म था. कुछ चीज़ें फूड फॉर सोल होती हैं, हेल्दी नहीं होती बट सोल को अपील करती हैं. तो मुझे बहुत ज़्यादा जंक जो है वो सोल को मेरे अपील करता है. मैं बहुत ज़्यादा जंक फूड खाती नहीं बिकॉज़ अनहेल्दी प्रैक्टिस है, बट एट द एंड ऑफ द डे अच्छा लगता है खाना. और ये अपने चॉप को, वेजिटेबल चॉप को एक सैलेड के साथ देते हैं. बहुत ही अच्छा लगता है क्योंकि चॉप हॉट होता है हीट वाइज, स्पाइस वाइज, एंड वो सैलेड काम डाउन करता है. बहुत ही ज़्यादा हिलेरियस इंसिडेंट था. तो हमने उनको बोला वेजिटेबल चॉप हमारे लिए पैक करने, और उन्होंने पैक किया. फिर हमने सब कुछ हमारे हिसाब से हमने सब कुछ ले लिया और हम घर आ गए. तो हमने रियलाइज़ किया कि हमने वेजिटेबल चॉप लिया ही नहीं है उस शॉप से और हम बस ऐसे ही आ गए. फिर हम वापस गए और हमने वेजिटेबल चॉप उठाया शॉप से एंड द गाय वाज आल्सो लाफिंग एट अस. फिर भैया ने जलेबियाँ फ्राई की, बहुत ही सुंदर जलेबियाँ, देखने में तो बहुत ही सुंदर लग रही थी और टेस्टी भी थी. हमने एक ट्राई भी किया था वहाँ पे और बहुत ही फ्लावर टाइप की जलेबी जो है फ्राई हो रही थी. अच्छा लग रहा था, एस्थेटिकली बहुत ही प्लीजिंग थी आईज़ को. इफ़ यू लाइक माई वीडियोज़ please share, leave your comments and subscribe my channel for more such videos. Press the bell icon so that you get the notifications in the future. Thank you so much guys for supporting my channel.